हेलो एवरीवन, वेलकम टू आर्ट मंत्रा। तो ये हमारे यूट्यूब चैनल की फर्स्ट वीडियो है। इस चैनल के ज़रिए मैं आपके आर्ट से रिलेटेड सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगी। एंड इस वीडियो में हम एक डॉग ड्रॉ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मटेरियल मैं आपको बता दूँ क्या क्या हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम एक 8B पेंसिल यूज़ करेंगे, एक 4B पेंसिल, एक खाली हमारा जो पेन होता है खाली पेन हम यहाँ पर यूज़ करेंगे और एक इरेज़र। ठीक है, हम इन 4 चीज़ों से पूरा ये जो हमारा डॉग है ये बनाने वाले हैं। एंड यहाँ पर देखिए जो आई है हमारी, ऑब्वियसली जो डार्केस्ट पार्ट होता है, ह्यूमन फेस ले लो आप या फिर किसी डॉग का फेस ले लो, तो डार्क जो सबसे ज़्यादा डार्क जो पार्ट होता है वो हमारी आई होती है, राइट। तो डार्क पार्ट के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, सबसे डार्क वाली जो पेंसिल हम वो यूज़ करेंगे। तो वही मैं यहाँ पर कर रही हूँ। ये देखिए आप, मैं यहाँ पर 8B पेंसिल जो हमारे पास डार्केस्ट पेंसिल है उसके साथ मैं यहाँ पर जो आई है उसको फिलअप कर रही हूँ। सिंपली मैं फिल कर रही हूँ आई को। ठीक है, तो इस तरीके से 8B पेंसिल के साथ मैंने यहाँ पर आई, दोनों आईज़ को फिल कर दिया। ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले हमने आई तो कर ली। अब यहाँ पर हम हेयर्स ड्रॉ करने के लिए एक अलग ही एक अमेजिंग हमारी एक टेक्निक है वो हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे और यूज़ करेंगे। चलिए वहाँ ये हमारी जो इस टेक्निक का नाम है, इसका नाम है इंडेंटिंग टेक्निक, राइट। तो वो भी देख लेते हैं क्या होते हैं असल में। तो ये देखिए, एक मैंने यहाँ पर खाली पेन ले लिया जैसे कि मैंने आपको बताया था मटेरियल्स में। तो खाली पेन से अब मैं यहाँ पर मैं लाइंस ड्रॉ कर रही हूँ, कुछ कुछ लाइंस मैं यहाँ पर मैं ड्रॉ कर रही हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं। वो आपको वैसे दिख नहीं रही होगी वीडियो में, वाइट लाइंस है ऑब्वियसली आपको नहीं दिखेंगी वो इतनी ज़्यादा क्लियरली, लेकिन जब हम इसके ऊपर पेंसिल चलाएंगे तो वो अपने आप ही विजिबल हो जाएंगी। ठीक है, आपने अपने आप मतलब करा भी होगा, ऐसा कई बार हो जाता है ना। तो ये देखिए मैंने पेंसिल यहाँ पर चलाई और ये देखिए ये जो लाइंस है वो विजिबल हो जाएंगी। अब आपको अब अच्छे से दिख जाएगा। ठीक है, मैंने थोड़ी जो हमारी फ्लैश लाइट थी वो ऑन कर ली है, अब ठीक दिखेगा आपको। तो ये देखिए जो लाइंस हैं आप देख सकते हैं वो अलग ही दिख रही हैं, मतलब है ना। तो ये जो है वाइट जो हमारे हेयर्स हैं वो वाइट हेयर्स हम इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। डॉग बना रहे हैं क्योंकि तो वाइट हेयर्स ड्रॉ करना ज़रूरी है क्योंकि इस डॉग के वाइट एंड ब्लैक हेयर्स हैं, तो वो आपको ड्रॉ करने हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पर ड्रॉ करेंगे इंडेंटिंग टेक्निक की हेल्प से, जो कि हम किस से यूज़ करने वाले हैं, खाली पेन से यूज़ करने वाले हैं, राइट। तो अब हमारी रेफरेंस पिक, मैंने उसके रेफरेंस पिक का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ठीक है, तो रेफरेंस पिक के हिसाब से मैं जो हमारे हेयर्स हैं वो जो डायरेक्शन है ना उनकी, मतलब हेयर्स किस साइड जा रहे हैं, तो उसी साइड में मैं यहाँ पर स्ट्रोक्स लगा रही हूँ, लाइंस बना रही हूँ मैं उसी साइड, मतलब उसी डायरेक्शन में, हेयर्स के डायरेक्शन में मैं यहाँ पर लाइंस बना रही हूँ। आप समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो उसी तरीके से देखिए खाली पेन के साथ मैंने यहाँ पर थोड़े एक छोटे से एरिया के लिए, अभी पूरा मैंने यहाँ पर नहीं किया है, छोटे से एरिया के लिए पहले एक एग्जाम्पल के तौर पर लेके देखते हैं किस तरीके से हमने यहाँ पर करना है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर लाइंस बना दी हैं। वीडियो मैंने फास्ट की हुई है, इसमें थोड़ा टाइम लगता है, इसमें थोड़ा आपको टाइम लगाना पड़ेगा। तो ये देखिए अब यहाँ पर हम पेंसिल के साथ इसमें अब लाइंस बनाते हैं, मतलब हम हेयर्स अब ड्रॉ करेंगे यहाँ पर। ठीक है, ये देखिए धीरे धीरे आप रेफरेंस पिक को ऑब्ज़र्व कीजिए, रेफरेंस पिक को देखिए कि कौन सा हेयर किस डायरेक्शन में जा रहा है और उसके हिसाब से यहाँ पर हेयर्स ड्रॉ कीजिए। ठीक है, यहाँ पर अभी मैं यहाँ पर मैंने 4B पेंसिल यूज़ की थी कुछ थोड़े बहुत हेयर्स के लिए, एंड अब मैंने 8B पेंसिल ले ली है। तो अब 8B पेंसिल यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं, डार्क वाली जो हमारी पेंसिल है ना। तो वही हम यहाँ पर कर रहे हैं, और आप किसी भी पेंसिल के साथ कर लीजिए, मतलब आपके पास जो भी, आपके पास जो सबसे डार्क पेंसिल अवेलेबल है आप उसके साथ वर्क कीजिए, क्योंकि वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है और लोगों के पास ज़्यादा मटेरियल अवेलेबल नहीं है। तो आपके पास जो भी डार्केस्ट पेंसिल आप उसके साथ कीजिए, नहीं तो आपके पास 8B 10B ये सब हैं तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखिए आपको दिख रहा है ना, अच्छे से साफ साफ दिख रहा होगा आपको, मतलब हेयर्स जो हैं वाइट हेयर्स भी हमारे यहाँ पर ऑप्ट हो रहे हैं और जो ब्लैक हेयर्स हैं वो भी है। तो इसी तरीके से हम अपने वाइट एंड ब्लैक हेयर्स यहाँ पर ऑप्ट कर सकते हैं, राइट। तो ये देखिए यहाँ पर मैं 8B पेंसिल का यूज़ करूँ, मतलब पूरे में ज़्यादातर मैं 8B पेंसिल का यूज़ करूँगी क्योंकि ज़्यादा इसमें वेरिएशन नहीं है कि ज़्यादा लाइट या ज़्यादा डार्क है। दो ही कलर हैं यहाँ पर, एक ब्लैक एक वाइट है, तो वही 8B पेंसिल यूज़ कर लेंगे। कहीं कहीं जगह पर 4B पेंसिल यूज़ करिए, और वो जो हमारी इंडेंटिंग टेक्निक की हेल्प से जो हमने वाइट हेयर्स ड्रॉ किए हैं वो तो हैं ही हमारे सुपर्ब, है ना। तो वो तो हमारे चलते ही रहेंगे। ये देखिए हमने पहले से ड्रॉ कर लिया था,
और बस अब तो लाइन ऑप्ट करनी है, ब्लैक वाली लाइन ऑप्ट करनी है अपनी इंडेंटिंग, जो हमारी लाइन हमने ऑप्ट करी थी उनको देखते हुए। और ये देखिए अब मैंने उसी तरीके से इंडेंटिंग जो है पूरे जो फेस है पूरे फेस पर यहाँ पर कर लिया, ठीक है। उसी तरीके से क्योंकि बहुत टाइम लगा तो मैंने आपको वीडियो में नहीं दिखाया, तो आप उसी तरीके से कर सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। रेफरेंस पिक को देखिए और उसमें देखिए हेयर्स की जो डायरेक्शन है वो किस साइड जा रही है आपकी, ठीक है। और उसी साइड अपनी जो अपना खाली पेन है उसको घुमाते जाइए और अपनी लाइंस आपके तैयार हैं बनके, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर मैं देखिए कर रही हूँ, और पेंसिल के साथ उसके ऊपर जो ब्लैक हेयर्स हैं उनको ड्रा कर दीजिए। बहुत ही सिंपल है, ठीक है। कोई भी इसमें ऐसा ज़्यादा झंझट नहीं है, ये करो वो करो, कुछ भी नहीं है। अपना सीधे खाली पेन लो, उससे कुछ कुछ लाइन ड्रॉ करो, मतलब कुछ कुछ ऐसी कहीं मत ड्रॉ कर देना, ठीक है। थोड़ा देखना है, डायरेक्शन वगैरह देखना अच्छे से। और उसके बाद अपनी पेंसिल लो, डार्क पेंसिल, उससे कर दो उसके ऊपर, है ना। वो भी आप डायरेक्शन में ही कीजिएगा, कहीं भी ऐसे मत कर देना। डायरेक्शन लेना, डायरेक्शन से देखना किस साइड में हेयर जो है जा रहे हैं, उसी डायरेक्शन में आप पेंसिल के साथ वर्क कीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसी तरीके से मैंने वीडियो फास्ट की हुई है, उसी तरीके से आपको करना है। तो यहाँ पर देखिए पूरा जो हमारा फेस है वो ड्रॉ होने वाला है। एंड इस वीडियो में मैं सिर्फ फेस ड्रॉ करने वाली हूँ। जो हमारे कान हैं, आपको कान दिख रहे हैं बड़े बड़े हमारे प्यारे से पप्पी के जो बड़े बड़े हेयर्स आपको दिख रहे हैं, ये कान जो दिख रहे हैं ना, इनको हम अगली वीडियो में ड्रॉ कर लेंगे। तो बने रहिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। इसी तरीके की वीडियोस आपको चाहिए तो। और हाँ, हम ह्यूमन फेस पर भी वर्क करेंगे, ऐसा मत सोचिए कुत्ता ही ड्रॉ कर दिया हमने, ठीक है, ड्रॉ ही ड्रॉ कर दिया, तो वो मत सोचिएगा। हम एक इंसान का फेस भी ड्रॉ करेंगे, जल्द ही ड्रॉ करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जितने भी आपके डाउट्स हैं वो मैं यहाँ पर पूरे क्लियर करूँगी, पूरी कोशिश करूँगी कि आपके ड्राइंग से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं मैं यहाँ पर क्लियर कर सकूँ। तो ये देखिए इसी तरीके से हमारा जो डॉग का जो फेस है वो पूरा तरीके से बन चुका है। यहाँ पर मैंने कहीं कहीं जगह पर जो आपको लाइट जगह दिख रही है ना, वहाँ पर मैंने 4B पेंसिल का यूज़ किया था, और ब्लेंडिंग स्टम्प का भी थोड़ा सा यूज़ कर लिया मैंने यहाँ पर। और ये देखिए इरेज़र के साथ जो थोड़े बहुत हमारा जो ब्लैक हो गया था, थोड़ा बहुत हो जाता है ना, तो वो मैंने यहाँ पर वो कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो हाँ, और जो हेयर्स हैं कुछ कुछ निकलना है ना, मूंछ जो हमारे पप्पी की निकलनी है ना, तो उनको भी मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर। तो ये देखिए इरेज़र के साथ मैंने यहाँ पर हाईलाइट क्रिएट कर दी, मतलब जो हमारी मुस्टैचे थे, जो मूंछें थी हमारी प्यारे से पप्पी की, वो हमने ड्रॉ कर दी। तो ये हमारा पोर्ट्रेट या फिर हम फेस कह सकते हैं हमारे डॉग का, वो हो चुका है। एंड जैसा मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में बताया था किस तरीके से उसको यूज़ करना है, किस तरीके से उसमें स्ट्रोक्स लगाने हैं, उसी तरीके से मैंने यहाँ पर पूरी बॉडी पर इंडेंटिंग का यूज़ कर दिया है। तो चलिए अब हमारा पेंसिल का वर्क रह गया है बस, तो वो हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए 8B पेंसिल के साथ मैं यहाँ पर शुरू करूँगी अपना। एंड यहाँ पर हम 2 ही पेंसिल यूज़ करने वाले हैं, 8B एंड 4B। तो आपको मटेरियल्स की भी कोई प्रॉब्लम ज़्यादा यहाँ पर नहीं फेस करनी पड़ेगी। आपके पास जो भी अपनी जो सबसे डार्क पेंसिल आपके पास जो अवेलेबल है, आप उसके साथ वर्क कर सकते हैं यहाँ पर। क्योंकि यहाँ पर ब्लैक एंड वाइट हेयर्स है हमारे डॉग की, तो इसलिए हमें जो डार्क पेंसिल है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इसलिए यहाँ पर मैं डार्क पेंसिल का यूज़ कर रही हूँ, ये देखिए। तो इस तरीके से आपको अब दिख रहा होगा यहाँ पर वाइट हेयर्स एंड ब्लैक हेयर्स, मतलब जो वाइट हेयर्स दिख रहे हैं वो हमारे किस वजह से आए हैं, इंडेंटिंग की वजह से आए हैं, राइट। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो शायद आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं कह रही हूँ फ्रेंड्स कि आप पहले फ़र्स्ट पार्ट देख लीजिए, उसमें आप समझिए, अच्छे से समझ लीजिए आप उसको किस तरीके से इंडेंटिंग का हमें यूज़ करना है, तब आप इस पार्ट पर आइए, ज़्यादा बेटर रहेगा, आपके समझ में भी आएगा। एंड मैं आपको फिर से एक बार बता देती हूँ आखिर ये इंडेंटिंग है क्या। एक्चुअली हम क्या करते हैं, एक खाली पेन या फिर इंडेंटिंग टूल्स भी आते हैं, आप उनका यूज़ भी कर सकते हैं, या फिर नहीं तो हम एक खाली पेन ले सकते हैं। एंड उसके साथ हम हेयर्स बनाएंगे, मतलब करेंगे हेयर्स जो होते हैं हमारे, हम हेयर्स ड्रॉ करेंगे उनके साथ, जहाँ पर भी हमें वाइट हेयर्स चाहिए, राइट। वाइट हेयर्स की जगह पर हम उससे हेयर ड्रॉ कर देंगे, तब तो वहाँ नहीं दिखेगा, लेकिन जब हम उसके ऊपर पेंसिल चलाएंगे, पेंसिल से हम जब उसके ऊपर शेड करेंगे, तो आपको वाइट लाइंस वो अपने आप ऑटोमेटिकली, मतलब जो वाइट लाइंस हैं वो दिखने लग जाएंगी। इसी को हम इंडेंटिंग टेक्निक कहते हैं, जिसकी हेल्प से हम वाइट हेयर्स ड्रॉ कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैंने वही यूज़ की थी। एंड आप अगर वीडियो देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगा। यहाँ पर देखिए जो वाइट हेयर्स हैं
वो मैंने इंडेंटिंग की हेल्प से ड्रॉ कर लिए थे। एंड उसके ऊपर जहाँ पर भी ब्लैक हेयर्स मुझे ड्रॉ करने हैं वहाँ पर मैं 8B पेंसिल के साथ यहाँ पर हेयर्स ड्रॉ कर रही हूँ, है ना। और ये नहीं है कि मतलब मैंने इंडेंटिंग यूज़ कर दी, तो इसका मतलब ये नहीं है यहाँ पर कि मैं पूरे में ही यहाँ पर 8B पेंसिल के साथ यहाँ पर पूरा ही ब्लैक कर दूँगी या पूरे पेंसिल के साथ शेड कर दूँगी, ऐसा नहीं है। जहाँ पर भी वाइट हेयर्स हैं वहाँ पर मैं स्पेस छोड़ रही हूँ, ठीक है। आप जैसा कि देख सकते हैं मैंने कहीं कहीं स्पेस छोड़ा हुआ है, तो इंडेंटिंग भी कीजिए एंड उसके साथ स्पेस भी छोड़िए, तभी आपको जो रियलिस्टिक वाला लुक चाहिए वो तभी आएगा। तो ये देखिए हम यहाँ पर रियलिस्टिक जो फ़र होते हैं हमारे डॉग के, जो हेयर्स होते हैं, हम उनको ड्रॉ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो रियलिस्टिक का फॉर्मूला यही है, अगर आपको वाइट हेयर्स ड्रॉ करने हैं तो आप क्या कीजिए कि इंडेंटिंग कीजिए, उसके ऊपर से आप पेंसिल के साथ उस पर वर्क कीजिए एंड साथ ही स्पेस भी छोड़िए। एंड यहाँ पर देखिए आप मिडिल में देख सकते हैं कितना ज़्यादा लाइटली मैंने यहाँ पर किया है। आप यहाँ पर 4B पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं, हालांकि मैंने तो 8B पेंसिल से ही प्रेशर कम लगाया है। 8B पेंसिल के साथ ही मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, लेकिन आप 4B पेंसिल यहाँ पर यूज़ कीजिए अगर आप बिगिनर हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ये देखिए एंड थोड़ा बहुत अब मैं यहाँ पर जो डार्क पार्ट्स है वहाँ पर मैंने डार्क कर दिया। एंड इसी तरीके से हम जो दूसरा ईयर है अपने डॉग का वो भी यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे इसी तरीके से, इसी प्रोसेस के साथ। एंड इंडेंटिंग तो मैंने पूरी बॉडी पर की हुई है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। तो हमें बस पेंसिल का वर्क करना है अभी तो ये देखिए अब मैंने वीडियो फास्ट कर दी है क्योंकि मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। और अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, फ्री हैं आप बिल्कुल। कमेंट सेक्शन में अपने सारे डाउट्स क्लियर कीजिए और मैं यहाँ पर पूरी कोशिश करूँगी कि आपके आर्ट से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं वो सब क्लियर करने की कोशिश करूँ। एंड यहाँ पर देखिए मैंने वीडियो भी फास्ट कर दी है क्योंकि एंड ये देखिए हमने इसी तरीके से पूरी बॉडी हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे सेम प्रोसेस के साथ। मैंने यहाँ पर इंडेंटिंग की हुई है जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड वाइट हेयर्स की जगह पर हम यहाँ पर स्पेस छोड़ देंगे एंड जो ब्लैक हेयर्स हैं वहाँ पर मेरी जो पेंसिल है उसके साथ मैं ड्रॉ कर रही हूँ, वही सेम प्रोसेस है। एंड इसी के साथ हम पूरी बॉडी जो है हमारी ड्रॉ हो जाएगी। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि आप कैसे एनिमल के जो हेयर्स हैं आप किस तरीके से, या फिर वाइट हेयर्स हम कह सकते हैं, आप वाइट हेयर्स किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। और इसी तरीके से हम यहाँ पर देखिए कर रहे हैं। एंड जो हमारा डॉग है वो कंप्लीट होने वाला है लगभग। एंड जैसा कि आप देख सकते हैं रिज़ल्ट्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। एंड तो आप समझ ही गए होंगे कि ये टेक्निक जो है इंडेंटिंग टेक्निक कितनी ज़्यादा यूज़फुल है जब आप वाइट हेयर्स ड्रॉ करते हैं या फिर किसी एनिमल्स के हेयर ड्रॉ करते हैं, तो कितनी ज़्यादा यूज़फुल है ये इंडेंटिंग टेक्निक, जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा। एंड जो थोड़ा बहुत लाइट एरिया है वहाँ के लिए मैं जो हमारी 4B पेंसिल है वो यूज़ कर रही हूँ। एंड ये देखिए ब्रश के साथ मैंने यहाँ पर ब्लेंड कर दिया। आप या फिर ये आपके लिए ऑप्शनल है, आप कर भी सकते हैं या फिर मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैंने एक मेकअप ब्रश ले लिया था एंड उसके साथ यहाँ पर मैंने उसको ब्लेंड कर दिया। तो ये देखिए हमारी जो बॉडी है लगभग पूरी ड्रॉ हो चुकी है। एंड इसी तरीके से मैंने यहाँ पर कर लिया एंड ब्रश के साथ यहाँ पर पूरा मैंने ब्लेंड भी कर दिया है। तो रिज़ल्ट्स आप देख सकते हैं, ये देखिए कितने अच्छे हमको देखने को यहाँ पर मिल रहे हैं। एंड इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ फ्रेंड्स। थैंक यू सो मच गाइस फॉर वॉचिंग।